योगी की सौगंध ने अखिलेश की टेंशन बढ़ाई। हिंदुत्व के पिच पर योगी की धुआंधार बैटिंग, विपक्ष को चारों खाने कर दिया चित, मोदी ने भी बजाई ताली। जी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बार फिर साबित कर दिया कि अगर नीयत साफ हो और इरादे मजबूत हो तो असंभव भी संभव हो जाता है। हवा चाहे किसी भी दिशा में बहे, विपक्ष लाख कोशिश कर ले, मगर जनता का दिल आज भी पूरे जोश से सिर्फ योगी के लिए धड़कता है। योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश को एक ऐसी दिशा में मोड़ दिया है जिसकी पहले कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। जब वो सत्ता में आए तो सबसे पहले प्रदेश की चरमराई कानून व्यवस्था को दुरुस्त किया, आरोपियों पर ऐसा कहर बरपाया कि बड़े बड़े माफिया या तो जेलों में सड़ने लगे या फिर प्रदेश छोड़कर भाग खड़े हुए। विपक्षियों की बोलती बंद हो गई। जो नेता कल तक योगी को कोसते थे, आज उनकी उपलब्धियों के आगे चुप्पी साधे बैठे हैं। लेकिन योगी यहीं नहीं रुके। उन्होंने ठान लिया कि उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाना है और इस संकल्प की झलक उनके हर फैसले, हर परियोजना और हर कार्य में स्पष्ट दिखाई देती है। आज प्रदेश में हर दिशा में प्रगति की गूंज सुनाई दे रही है, चाहे अखिलेश यादव हो या फिर मायावती। विपक्ष के तमाम नेता अब योगी के कार्यों को देखकर बेचैन हो उठे हैं। उनके विकास कार्यों ने न सिर्फ जनता का दिल जीता है, बल्कि राजनीतिक विरोधियों की भी नींदें उड़ा दी है। योगी आदित्यनाथ ने जो कहा वो करके दिखाया। यही कारण है कि उन्हें आज देश के सबसे लोकप्रिय नेताओं में गिना जाता है। पहले अपराधियों के खिलाफ बुलडोजर चलाया, फिर विकास की रफ्तार ऐसी तेज की कि पिछली सरकारों के सारे रिकॉर्ड्स ध्वस्त हो गए। आज यूपी न सिर्फ उत्तरी भारत का बल्कि पूरे देश का आर्थिक पावर हाउस बनता जा रहा है। पिछले 8 वर्षों में योगी सरकार के अथक प्रयासों का ही परिणाम है कि उत्तर प्रदेश आज देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। अब योगी का अगला लक्ष्य और भी बड़ा है। जब महाराष्ट्र को $1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने की बात हो रही थी, तब योगी ने भी चुनौती स्वीकार कर ली। आज फिल्म सिटी, डिफेंस कॉरिडोर, मेडिकल हब और एक्सप्रेसवे की बदौलत उत्तर प्रदेश भी तेजी से $1 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनने की राह पर अग्रसर है। दावा है कि जैसे भारत 2027 तक $5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनने का सपना देख रहा है, वैसे ही उत्तर प्रदेश भी उस समय तक अपना $1 ट्रिलियन का लक्ष्य पूरा कर लेगा। योगी के नेतृत्व में यूपी में निवेश के नए द्वार खुले हैं। विदेशी कंपनियां भी अब यूपी में निवेश करने को आतुर हैं। नोएडा, सेक्टर नोएडा, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी जैसे शहर विकास के नए आयाम गढ़ रहे हैं। योगी के बुलडोजर का जिक्र अगर ना हो तो बात अधूरी रह जाएगी। ये बुलडोजर सिर्फ अपराधियों के अवैध निर्माणों पर नहीं चलता, बल्कि विकास के रास्ते में जो भी रुकावटें आती हैं, उन्हें भी ध्वस्त कर देता है। चाहे भूमाफिया हो या भ्रष्ट अफसरशाही, योगी के बुलडोजर के आगे किसी की नहीं चलती। चुनावी मौसम में तो योगी की डिमांड और भी बढ़ जाती है। हिंदुत्व के पिच पर उनकी दहाड़ विपक्ष को पस्त कर देती है। उनकी राजनीतिक शैली साफ है, बेबाक, बेधड़क और बेदाग। राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि आने वाले समय में योगी आदित्यनाथ भारतीय जनता पार्टी से प्रधानमंत्री पद के सबसे मजबूत दावेदारों में शामिल हो सकते हैं। हाल ही में योगी ने एक बयान दिया था, मेरे लिए राष्ट्र सबसे पहले है। अगर देश सुरक्षित रहेगा तो धर्म भी सुरक्षित रहेगा। धर्म से राजनीति होनी चाहिए, धर्म पर नहीं। उनकी ये सोच न केवल आधुनिक भारत के लिए आवश्यक है, बल्कि एक गहरा संदेश भी देती है। धर्म और राष्ट्रहित का संतुलन ही सच्ची राजनीति है। यही कारण है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की नजरों में भी अब योगी आदित्यनाथ शीर्ष पसंद बनते जा रहे हैं। वो सादगी, संकल्प और साहस की त्रिमूर्ति बन चुके हैं। उत्तर प्रदेश की तस्वीर तो पूरी तरह बदल चुकी है। जहां कभी गड्ढों से भरी सड़कें और अंधकारमय गलियां थीं, वहां आज शानदार एक्सप्रेसवेज और स्मार्ट स्ट्रीट लाइट्स हैं। जहां कभी बच्चों की शिक्षा बदहाल थी, वहां 45,000 से ज्यादा शिक्षक भर्तियों की प्रक्रिया चल रही है। जहां कभी स्वास्थ्य सुविधाओं का अकाल था, वहां अब 28 नए मेडिकल कॉलेज तैयार हो रहे हैं। महिलाओं की सुरक्षा में भी योगी सरकार ने क्रांतिकारी बदलाव किए हैं। एंटी रोमियो स्क्वाड से लेकर मिशन शक्ति अभियान तक हर पहल से महिलाओं में नया आत्मविश्वास पैदा हुआ है। अगर बात किसानों की करें तो योगी सरकार ने उन्हें भरपूर सहायता प्रदान की है। किसान सम्मान निधि से लेकर मुफ्त सिंचाई सुविधाओं तक किसानों के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आया है। युवाओं के लिए स्टार्टअप पॉलिसी, स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम और इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की योजनाएं चलाई जा रही हैं। इसका सीधा असर रोजगार के बढ़ते अवसरों में दिख रहा है। अब 2025 योगी आदित्यनाथ के लिए निर्णायक वर्ष बनने जा रहा है। अगर वो अपने वादों को इसी तरह पूरा करते रहे तो न केवल उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश बनेगा, बल्कि पूरे देश के लिए एक आदर्श मॉडल बन जाएगा। विपक्ष भले ही दिन रात साजिशें रचता रहे, लेकिन सच यही है कि जनता का भरोसा आज भी योगी पर अटूट है। उनकी हर योजना, हर फैसला प्रदेशवासियों की भलाई के लिए होता है। योगी आदित्यनाथ का सफर एक चेतावनी है। अगर इरादे नेक हो और नीयत साफ तो कोई भी लक्ष्य संभव नहीं।
हवा भले किसी भी दिशा में चले, मगर आज भी उत्तर प्रदेश की जनता का दिल सिर्फ योगी आदित्यनाथ के लिए धड़कता है और यह विश्वास अब एक अडिग हकीकत बन चुका है।